हेलो गाइस, वेलकम टू डीज किचन। आज हम बनाएंगे जिंजर टी। सर्दियों में कफ कोल्ड की प्रॉब्लम हर किसी को होती है और ये जिंजर टी बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है कफ कोल्ड के लिए, क्योंकि जिंजर में एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी होती है और ये दूर करती है इन्फेक्शन को। इसे पीने से आपको तुरंत कफ कोल्ड में आराम मिलेगा। चलिए बनाते हैं जिंजर टी। इसके लिए हमें चाहिए अदरक। इसे हम क्रश कर लेंगे। अच्छी तरीके से इसे क्रश कर लेंगे हम। यहाँ हमने 1 गिलास पानी लिया है। ग्लास पानी हम ये पैन में डाल देंगे। इसमें जिंजर डाल देंगे क्रश किया हुआ। इसे हमें बॉईल करना है। अच्छी तरीके से इसे बॉईल कर लेंगे हम। इसे आप 2-3 बार भी यूज़ कर सकते हैं, मॉर्निंग में, इवनिंग में। अब इसे हम छान लेंगे। ये बहुत हेल्पफुल होती है कफ एंड कोल्ड में। आप ज़रूर से इसका यूज़ करें। Please like and subscribe my channel and press the bell icon.